सब्सक्राइब कीजिए सुनीता राघव रसोई को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए सबसे पहले। हेलो दोस्तों, नमस्कार। सुनीता राघव रसोई में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ माइक्रोवेव रवा ढोकला। 1 कप सूजी यानी कि रवा, आधा कप दही, इसको मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे हम इसमें, इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। थोड़ा सा पानी हम और डालेंगे। पानी हम एक साथ नहीं डालेंगे, इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे चलाते हुए। सूजी मिक्स हो गई है। अब हम इसको ढक के रख देंगे 5 मिनट के लिए। चलिए चेक कर लेते हैं। सूजी अच्छी तरह से फूल गई है। थोड़ा सा पानी हम और डालेंगे इसमें और इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे 1 छोटी चम्मच हल्दी, स्वादानुसार नमक, आधा छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे 1 बड़ी चम्मच तेल, कोई भी तेल ले सकते हैं आप। 1 चम्मच चीनी, 1 चम्मच नींबू का रस, 1 बड़ा चम्मच। इन सबको हम मिक्स कर लेंगे। ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम डालेंगे 1 पाउच इनो। इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम माइक्रोवेव से बोल में थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं, चारों तरफ अच्छी तरह से लगा लेंगे। अब हम बैटर इसके अंदर डाल देंगे। अब हम इसे 60% पावर पर 5 से 7 मिनट तक ढककर माइक्रोवेव करेंगे। चलिए अब हम चेक कर लेते हैं। देखिए ढोकला हमारा बन गया। अब हम तड़के की तैयारी करते हैं। चलिए तड़का तैयार करते हैं। थोड़ा सा हम तेल लेंगे और तेल को हम गरम कर लेते हैं। थोड़ा सा तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे सरसों के दाने, आधी छोटी चम्मच। अब हम डालेंगे इसमें करी पत्ता और हरी मिर्च। इसको थोड़ा भून लेंगे। तड़का बन गया है, अच्छी सी खुशबू आ गई है। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा करेंगे। आंच को हम बंद कर देंगे। तड़का ठंडा हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, तकरीबन आधा कप। 1 चम्मच लेमन जूस डालेंगे, 1 चम्मच चीनी डाल देंगे और इसको घोलेंगे। अब हम पानी में 1 उबाल लाएंगे चलाते हुए। 1 उबाल आ गया है। आंच को हम बंद कर देंगे और अब हम तड़के को ढोकले में डालते हैं। और 2 मिनट के लिए हम इसको ढक के रख देंगे। चलिए चेक कर लेते हैं। ढोकला तैयार है। अब हम इसकी प्लेटिंग करते हैं। गार्निशिंग के लिए ऊपर से हम थोड़ा सा धनिया डाल देंगे। लीजिए तैयार है माइक्रोवेव रवा ढोकला। दोस्तों सॉस या चटनी के साथ सर्व कीजिए। दोस्तों अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर
एंड सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।